नमस्कार दोस्तों, आज स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं सिखाऊंगा आप लोगों को ये उड़ने वाली चिड़िया जो कागज़ से बनी है। इसे बनाने में ना तो कैंची की ज़रूरत है ना गोंद की ज़रूरत, सिर्फ मोड़ मोड़ के एक पेपर से बना देते हैं। और यह चिड़िया जो इसे हम पपेट के रूप में पढ़ाने में भी उपयोग कर सकते हैं, ये मिट्ठू तोता। आज यह मिट्ठू तोता मेरा सीखेगा कि कैसे चिड़िया बनाई जाए। तो चलिए देखते हैं। तो इस आयताकार पेपर को सबसे पहले वर्गाकार बनाएंगे। वर्गाकार बनाने के लिए इसे एक कोने से ऐसे मोड़ेंगे, एक कॉर्नर बनाते हुए। जो ये एक्स्ट्रा निकल रहा है इसे फाड़ के निकाल लेंगे। फिर इसे दूसरे किनारे से भी मोड़ देंगे। इस तरह की क्रीच पड़ गई है, लकीरें। इसको हम ये दो किनारे ऐसे पकड़ेंगे और धीरे धीरे अपने हाथ को हम बीचों बीच लाएंगे तो कुछ इस तरह की आकृति देखिए बन रही है, ऐसे चार कोने वाली। इसको ऐसे सटा के इस तरह की आकृति बना देंगे, जिसे पानी गेंद आधार कहा जाता है। इसी आधार से ही कई प्रकार के ओरिगामी बनाई जाती हैं। तो यहाँ सिर्फ एक बर्ड बनाने सिखाऊंगा, जिसे कहते हैं फ्लाइंग बर्ड। तो ये देख रहे हैं, दो कोने इधर हैं, दो इधर हैं। तो हम एक तरफ 3 कोने कर लेते हैं और एक तरफ एक ही कोना रहने देते हैं। एक कोने से बनाना शुरू करते हैं, क्योंकि यही हिस्सा इसका चोंच बनेगा। तो इधर इस किनारे को नुकीला बनाते हुए ऐसे मोड़ेंगे। और यह हिस्सा भी मुड़ रहा है, तो इस कॉर्नर को भी नुकीला बनाते हुए इसको मोड़ देंगे। तो एक साथ 2 फोल्डिंग हो रही है। यही स्टेप इसका सबसे कठिन स्टेप है। यही इस समझ में आ गया, आप मोड़ ले गए तो बन जाए। सेम यही प्रोसेस इसके इस तरफ इस हिस्से से भी करना। इसको नुकीला बनाते हुए ऐसे मोड़ रहे हैं। और यह हिस्सा इस पे सिमेट्रिकल बैठ रहा है, देखिए। तो यह हिस्सा मुड़ रहा है, तो इसको भी ऐसे नुकीला, इस हिस्से को नुकीला बनाते हुए इसको भी फोल्ड कर देंगे। तो देखिए इस तरफ भी यह सिमेट्रिकली फिट हो गया है। इस पे ये हो गया, इस तरह से देखें यही हिस्सा चोंच बनेगा। तो इस पे सिर्फ एक और फोल्ड ऐसे बना के खोल लेते हैं। यह देखिए, अब यहाँ हम एक उंगली यहाँ लगा के ऐसे इससे प्रेशर करेंगे, ऊपर की तरफ उठाएंगे और ये उसी फोल्ड से जो लकीर बनी है मुड़ जाएगा। और इस तरह एक, ये देखिए, नुकीला हिस्सा चोंच का बन रहा। और ये हिस्सा पंख का निर्माण कर रहा है। तो फिर इस नुकीले हिस्से से एक बार फिर ऐसे इस दिशा में फोल्ड करेंगे और एक लकीर बनाते हुए खोल लेंगे और इससे फिर उसी प्रकार मोड़ देंगे। तो ये
उसका चोंच बन गया, बर्ड का चोंच बन गया। और ये पंख नहीं पूंछ, तो इसको भी नुकीला, ये हिस्सा पीछे वाला हिस्सा नुकीला बनाते हुए इसको इससे बराबर करते हुए मोड़ देंगे और मोड़ कर खोल लेंगे इसको। यह देखें ऐसे। तो एक हिस्सा तो इसमें इसी तरफ मुड़ा है तो इसमें अंदर फिट हो जा रहा है, एक थोड़ा उस दिशा में था तो इसको भी इसी के अंदर डाल देते हैं, जिससे एक नुकीला पूंछ बन गया। और इस प्रकार से एक देखिए चिड़िया, उड़ने वाली चिड़िया। और पुनः इसकी आँख बना देते हैं, इसमें थोड़ा जीवंतता आ जाए।